हेलो स्टूडेंट्स, वेलकम बैक टू द नेक्स्ट लेक्चर ऑफ केमिस्ट्री फॉर क्लास 10. एंड वी वर डूइंग अबाउट द चैप्टर एसिड बेसिस एंड सॉल्ट्स. एंड इन द प्रीवियस लेक्चर वी हैव लर्न अबाउट द केमिकल प्रॉपर्टीज ऑफ एसिड्स, दैट इज द रिएक्शन विद मेटल्स. दे ऑलवेज रिलीज हाइड्रोजन गैस व्हेन दे रिएक्ट विद एक्टिव मेटल्स. एंड द सेकेंड वन इज वी डिड द रिएक्शन ऑफ एसिड्स विद मेटल कार्बोनेट्स एंड मेटल बाइकार्बोनेट्स. And when they do so, then there is evolution of carbon dioxide gas takes place with the formation of water and salt and CO2. To detect the presence of CO2, we have the two reactions that we can perform, that is the extinguishing burning matchstick, and second one is lime water test. CO2 turns lime water milky, and if we add CO2, that is carbon dioxide, in excess in lime water, it will again become colorless due to the formation of calcium bicarbonate, right? And third property was the reaction of acids with metal oxides. And when acids react with metal oxides, there is the formation of salt, and water takes place because metal oxides are always bases in nature. And reaction with bases, it is also known as neutralization action, only if the acid and base both are strong. Clear? And when acid react with base, there is the formation of water and salt takes place. Right? Now next, today's topic we are going to do is properties of bases. Right. So first we are going to do the physical properties of bases. The first one is, we know that bases are bitter in taste. Right. And second one is, they have soapy touch. Soapy touch means if you touch them, they always have a touch like a soap. The soap is a slippery sa touch hota hai, waise hoga. And they turn red litmus blue. Right? And fourth one is, they ionize in water and conduct electricity in aqueous solutions. Conduct electricity in aqueous solutions. Fifth one is, strong bases are corrosive in nature. Corrosive means they are corrosive to skin. We got ulcers, or we got the blisters on our skin if we will deal with strong bases. Are corrosive in nature. Clear? Okay, that they cause skin burns. Clear? And these are the physical properties of bases only. Next one is, we will do the chemical properties of bases. The first chemical property of bases is the reaction with metals. Just like the acids we did in acids, reaction of acids with metal, there is evolution of hydrogen gas takes place with the formation of salt, right? Now, reaction with metals. When a base reacts with metal, the same thing happens as with the acid. There is the formation of salt plus hydrogen gas takes place. This is a general equation that I am writing. And for example, if we add NaOH, if we treat, NaOH in aqueous solution form, with zinc, that is solid, there is a formation of a salt and a hydrogen gas takes place. And you have to please learn this salt, because बच्चों को ये याद नहीं रहता जल्दी जल्दी कि salt क्या बनता है. उसका formula learn करना है, cram करना है properly. ठीक है? When sodium hydroxide reacts with zinc, it will form sodium zincate, Na2ZnO2. Iska naam hai sodium zincate. Please yaad rakhna, it's important hai ye. And hydrogen gas is always
कैसे टेस्ट करेंगे उसको हम, क्या करें, बबल्स होंगे इसके, कलरलेस सॉरी एनोडरलेस गैस है एंड इट इज ऑब्जर्व विच बर्न विद पॉप साउंड. ठीक है, इट इज ऑलवेज बर्न विद पॉप साउंड के साथ बर्न होगी. इसका एक्सपेरिमेंट कैसे करना है आपको मैं उसकी पिक भेज दूंगा. एंड ये याद रखना, रिएक्शन ऑफ एसिड्स विद बेसिस विद मेटल. ठीक है, फर्स्ट हो गया. सेकेंड वन इज, अगर इफ एक चीज़ और, एक और लिख देता हूँ इसमें, अगर सोडियम हाइड्रोक्साइड रिएक्ट होता है एल्यूमिनियम के साथ, ये दोनों ही बहुत इंपॉर्टेंट रिएक्शन हैं प्लीज इनके, क्योंकि सॉल्ट्स के नाम बच्चों को याद नहीं रहते तो एग्जामिनर मोस्टली कंफ्यूज करने के लिए, नंबर काटने के लिए ये डाल देता है. ठीक है, तो इसमें तो बनता है Na2ZnO2, इसमें बनता है सिर्फ NaAlO2, सोडियम एलिमिनेट. एक्चुअली इसको बोलते हैं सोडियम मेटा एल्यूमिनेट ही बोलना ज़्यादा बेटर एग्जैक्ट वर्ड है. अकेला एल्यूमिनेट मत बोलना, इसके साथ मेटा नहीं लगेगा, इसके साथ मेटा वर्ड लगेगा. प्लस क्या निकलेगी, हाइड्रोजन गैस ही निकलेगी, ये बनेगा एक्वस फॉर्म में ही बनेगा. क्लियर, ओके. सो दीज टू आर द प्रॉपर्टीज ऑफ बेसिस, सॉरी दिस इज द फर्स्ट प्रॉपर्टी ऑफ बेसिस, रिएक्शन विद मेटल्स. नेक्स्ट विद रिएक्शन विद एसिड्स. सो वेन अ बेस, सेम थिंग यार, ये जो हमने किया था, वेन अ एसिड रिएक्ट विद बेस और अ बेस रिएक्ट विद एसिड, सेम थिंग, देयर इज द फॉर्मेशन ऑफ सॉल्ट एंड वाटर टेक्स प्लेस. सिंपल, इफ द बेस एंड एसिड बोथ आर स्ट्रॉन्ग वंस, देन इट इज नोन एज न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन. NaCl प्लस वाटर, क्योंकि यहाँ पर ये भी स्ट्रॉन्ग है, ये भी स्ट्रॉन्ग है, दिस इज नोन एज न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन. ठीक है, सिंपल. थर्ड वन इज रिएक्शन विद नॉन मेटल ऑक्साइड्स. हमने मेटल में किया, एसिड्स में किया था रिएक्शन विद मेटल ऑक्साइड्स, हमें लिखेंगे यहां पे लिखेंगे रिएक्शन विद नॉन मेटल ऑक्साइड्स. एक चीज आपको बता दूं, जो नॉन मेटल ऑक्साइड्स हैं दे आर एसिडिक इन नेचर, जैसे नेक्स्ट चैप्टर में करवाऊंगा डिटेल में, अभी याद रखना. और जो मेटल ऑक्साइड्स हैं दे आर बेसिक इन नेचर. ठीक है, तो ये बेस है, बेस क्या कर रहे हैं हम, रिएक्शन विद नॉन मेटल ऑक्साइड्स, ये एसिड हो गया ना, सिंपल. तो एसिड प्लस बेस क्या बनेगा, सॉल्ट प्लस वाटर बनेगा, सिंपल. बेस प्लस नॉन मेटल ऑक्साइड फॉर्म, इसको मैं प्यार से लिख लूँ ज़्यादा बेटर है. सॉल्ट प्लस वाटर, जैसे बेस हमारे पास है NaOH, सपोज नॉन मेटल ऑक्साइड ले लिया हमने कार्बन डाइऑक्साइड गैस फॉर्म में, कार्बन में नॉन मेटल है ना, तो क्या बनेगा हमारे पास Na2CO3 प्लस वाटर बाहर हो जाएगा. दिस इज द एक्चुअल केस. ठीक है, एंड नेक्स्ट वन इज, अगर इफ वी टेक कैल्शियम हाइड्रोक्साइड CaOH होल्ड वाइज होता है वो, और उसमें हम उसमें भी क्या डाल दें, CO2 डाल दें, तो ये होता है लाइम वाटर, ये होता है CO2, एंड लाइम CO2 टर्न्स लाइम वाटर मिल्की, राइट. तो क्या बनेगा, कैल्शियम कार्बोनेट ड्यू टू विच मिल्कीनेस अपीयर्स, इट्स अ वाइट कलर प्लस वाटर. ठीक है, तो ये थे दो प्रॉपर्टीज अगेन फॉर बेसिस, एंड दिस आर ऑल अबाउट द प्रॉपर्टीज ऑफ बेसिस. तीन ही हैं इसमें, रिएक्शन विद बेसिस मेटल्स, रिएक्शन विद एसिड्स एंड रिएक्शन विद नॉन मेटल ऑक्साइड्स, राइट. And there are some bases available in the market or which have a different uses. तो मैं आपको उसकी पिक भेज दूँगा, वो इंपॉर्टेंट है ज़्यादा, इतना इंपॉर्टेंट भी नहीं है इतना, तो जितना हो जो इम्पोर्टेंट है मैं आपको करवा रहा हूँ वो कर लेना. ठीक है, हो गया जी. नेक्स्ट वन, नेक्स्ट वन इज, नेक्स्ट वन दिस इज ऑल अबाउट द प्रॉपर्टीज ऑफ एसिड एंड बेसिस. अभी हमने कर लिया जहाँ तक, तो स्ट्रॉन्ग बेसिस आर ऑल्सो क्रोजिव, स्ट्रॉन्ग एसिड आर ऑल्सो क्रोजिव इन नेचर, हमने कर लिया. नाउ नेक्स्ट वन इज, हाउ स्ट्रॉन्ग आर एसिड एंड बेसिस सॉल्यूशंस. पता करना हो कि कौन सा एसिड सॉल्यूशन बेसिस ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, कौन सा कम स्ट्रॉन्ग है, या कोई एसिड ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, कोई एसिड ज़्यादा वीक है, तो कैसे पता लगेगा.
तो प्लीज़ ये पता लगाने के लिए वी हैव अ स्पेशल टाइप ऑफ सॉल्यूशंस, दे आर नोन एज पीएच सॉल्यूशंस और पेपर्स, दे आर नोन एज पीएच पेपर्स। क्योंकि बेटा मैंने बताया था कि एसिड्स को जो स्ट्रॉन्ग एसिड्स है या स्ट्रॉन्ग बेसिस हैं, दे आर क्रोजिव इन नेचर, उनको हम टेस्ट करके बता नहीं सकते कि वो स्ट्रॉन्ग है या वीक है। और हम ये भी नहीं देख सकते कि वो पानी में डालने के बाद कम्प्लीटली आयनाइज हुआ है या नहीं हुआ, क्योंकि दे आर स्मॉल, साइज इज वेरी स्मॉल, दैट वी कांट ऑब्जर्व दैम विद अ माइक्रोस्कोप ऑल्सो। ठीक है, क्लियर? सो वट आर द वेज, हाउ डू वी शो दैट द गिवन एसिड इज अ स्ट्रॉन्ग एसिड और अ वीक एसिड, और गिवन बेस इज अ स्ट्रॉन्ग बेस और अ वीक बेस। ठीक है, तो हाउ स्ट्रॉन्ग आर एसिड एंड बेस सॉल्यूशंस? कितने वो स्ट्रांग होंगे, हाउ स्ट्रांग द एसिड एंड बेस सॉल्यूशंस? क्लियर? नाउ इफ यू कैन सी फॉर एनी न्यूट्रल सॉल्यूशन, बेटा न्यूट्रल सॉल्यूशन वो होता है जो ना तो एसिड हो ना बेस हो, जैसे NaCl को पानी में डाल दो तो वो न्यूट्रल बनेगा, वाटर इज ऑल्सो न्यूट्रल। ठीक है, द कंसेंट्रेशन ऑफ हाइड्रोजन आयंस इज इक्वल टू द कंसेंट्रेशन ऑफ हाइड्रोक्साइड आयंस, याद रखना ये चीज। फॉर न्यूट्रल सॉल्यूशंस वी कैन से दैट हाइड्रोजन आयन, ये जो अगर मैंने इसको क्लोज ब्रैकेट में लिख दिया उसको मैं कैसे पढ़ूंगा, क्लोज ब्रैकेट का मतलब होता है कंसंट्रेशन ऑफ किसकी, जो अंदर लिखा हुआ है, क्या लिखा हुआ अंदर, एच हाइड्रोजन आयंस इज इक्वल टू द, ये तो हो गया हाइड्रोक्साइड आयंस, पर इसको मैंने ऐसे लिख दिया केमिस्ट्री में, इसका मतलब है कंसंट्रेशन ऑफ हाइड्रोक्साइड आयंस। ठीक है, न्यूट्रल सोल्यूशन के लिए ये होता है, क्लोज ब्रैकेट ऑलवेज नोट द कंसंट्रेशन। ठीक है, बट कोई सोल्यूशन एसिडिक कब होगा? एसिड्स ऑलवेज रिलीज एच पॉजिटिव आयंस। ठीक है, तो उसमें हमेशा याद रखना एसिडिक कब होगा, जिस उसमें एच पॉजिटिव आयंस की कंसंट्रेशन OH- से क्या होगी, ज्यादा होगी। फॉर अ सोल्यूशन टू बी बेसिक द कंसंट्रेशन ऑफ एच पॉजिटिव आयंस शुड बी लेस देन द कंसंट्रेशन ऑफ हाइड्रोक्साइड आयंस, और वी कैन से दैट द कंसंट्रेशन ऑफ हाइड्रोक्साइड आयंस शुड बी मोर देन द कंसंट्रेशन ऑफ हाइड्रोजन आयंस इन अ बेसिक सोल्यूशन। Therefore, all the aqueous solutions, whether acidic, basic or neutral, contain H positive ions as well as OH negative ions. तो पता है हमें, चाहे वो न्यूट्रल सोल्यूशन है उसमें भी H positive होंगे, OH negative होंगे, चाहे वो बेसिक है उसमें भी ये होंगे, एसिडिक है उसमें भी दोनों होंगे, पर वो कौन सी अमाउंट ज़्यादा, जिसकी अमाउंट ज़्यादा होगी वो सोल्यूशन में बन जाएगा। ठीक है, सो वी कैन से दैट द कंसंट्रेशन ऑफ H positive एंड OH negative, दे बोथ डिटर्मिन द स्ट्रेंथ ऑफ एसिड एंड बेस। क्लियर? ओके, अ स्ट्रॉन्ग एसिड, हमें पता है कि स्ट्रॉन्ग एसिड जो है वो कंप्लीटली आयनाइज होता है टू प्रोड्यूस हाई अमाउंट ऑफ या हाई कंसंट्रेशन ऑफ एच पॉजिटिव आयंस, वेयर एज अ वीक एसिड आयनाइज पार्शली, पार्शली मतलब इनकम्प्लीटली, वो पूरा कंप्लीटली आयनाइज नहीं हो पाता, सो टू प्रोड्यूस लेस कंसंट्रेशन ऑफ एच पॉजिटिव आयंस। सिमिलरली अ स्ट्रॉन्ग बेस हैज अ हाई कंसंट्रेशन ऑफ OH नेगेटिव आयंस एंड अ वीक बेस हैज अ लेस कंसंट्रेशन ऑफ OH नेगेटिव आयंस। ठीक है, सो द स्ट्रेंथ ऑफ एसिड एंड बेस डिपेंड्स अपॉन हाउ मच एन एसिड एंड अ बेस आयनाइज, ये पता है हमें कि एसिड और बेस की स्ट्रेंथ पता लगेगी हमें, क्योंकि वो एसिड या बेस जो हमें गिवन है वो कितने परसेंट आयनाइज हुआ है एक्चुअली पानी में जाने के बाद या वाटर में डालने के बाद। ठीक है, सो एक साइंटिस्ट था एस सोरेनसन, एस सोरेनसन, एस सोरेनसन बेटा क्या था, उसने क्या किया, सोरेनसन सॉरी स्पेलिंग आई थिंक ओ आएगा, ही इंट्रोड्यूस अ कंसेप्ट ऑफ पीएच टू मेजर द स्ट्रेंथ ऑफ एसिड्स एंड बेसिस। एस सोरेनसन इंट्रोड्यूस फर्स्ट टाइम द कंसेप्ट ऑफ पीएच टू मेजर the strength of acids and bases। ठीक है, उसने क्या किया, वो सबसे पहले उसने बीयर होते हैं बीयर दैट इज अल्कोहलिक इन नेचर, उसकी पीएच चेक करनी शुरू की, उस पर एक्सपेरिमेंट बहुत किए, उसने बहुत साल लगा दिए उस पर, मतलब एक्सपेरिमेंट करने पीएच फाइंड करने के लिए,
तो उसने बहुत सालों बाद अपनी स्टडी करने के बाद एक वर्ड दिया, डेट इज पी एच, डेट थ्रू पी एच वी कैन फाइंड, वी कैन मेजर द स्ट्रेंथ ऑफ एसिड्स एंड बेसिस एक्चुअली. सो इट इज अ न्यूमेरिकल स्केल, पी एच इज लाइक अ स्केल विच इज यूज टू स्पेसिफाई द स्ट्रेंथ ऑफ एसिड्स एंड बेसिस इन एक्व सोल्यूशन. उसने एक स्केल दिया डेट इज नोन एज पी एच स्केल. तो स्केल से हम बता सकते हैं कि कोई सोल्यूशन एसिडिक है या बेसिक है, क्योंकि स्केल की वैल्यूज 0 से लेके 14 तक होती हैं, जिसकी वैल्यू जो होगी उसके हिसाब से पता लग जाएगा कि वो स्ट्रॉन्ग एसिड है, वीक एसिड है, न्यूट्रल है या क्या है, या वीक बेस है या स्ट्रॉन्ग बेस है. ठीक है, इन द टर्म पी एच, जो पी एच उसने वर्ड दिया था, उस पी एच की फुल फॉर्म क्या थी? जो पी था इट डिनोट्स अबाउट द पावर, दैट इज पोटेंस पावर. एंड एच स्टैंड फॉर हाइड्रोजन आयन कंसेंट्रेशन. ठीक है, तो इसका मतलब पी एच मीन्स पावर ऑफ हाइड्रोजन आयन कंसेंट्रेशन, पोटेंशियल पावर और पोटेंशियल वी कैन से. सो पी एच मीन्स द पोटेंशियल ऑफ हाइड्रोजन आयन कंसेंट्रेशन. सो पी एच का ये मतलब था उसने जो हमें कहा. ठीक है, इसके न्यूमेरिकली कैलकुलेट कैसे कर सकते हैं हम, वो मैं अभी नहीं बताऊंगा क्योंकि डेट इज नॉट इन द सिलेबस, वो प्लस हायर क्लासेस में आएगा. तो उसने जो पी एच वैल्यूज दी हमें, जो एक स्केल प्रोवाइड किया बहुत सारी कैलकुलेशन करने के बाद, जो हम आज तक यूज़ कर रहे हैं और वो इफेक्टिव भी है, तो उसने कहा कि एट 298 केल्विन, दैट इज एट रूम टेम्परेचर, द पी एच वैल्यू ऑफ एनी सॉल्यूशन रेंजेस फ्रॉम, वो 0 से लेके 14 तक बेटा होती है, हमेशा रेंज करती है, विद 7 एज द मिडल वैल्यू. इट शुड बी कैप्टन माइंड 7 एज अ मिडल वैल्यू. ओके, क्लियर. एंड ये मैं अभी रेज कर रहा हूँ थोड़ा सा, ताकि आपको समझ आ गया होगा. ये नेक्स्ट स्पेस की प्रॉब्लम अगेन मेरे पास है, पहले भी होती है हर बार. तो नाउ उसने बोला पी एच जो है, दोबारा से लिख रहा हूँ, इट रेंजेस फ्रॉम 0 to 14, 7 एज अ मिडल वैल्यू, और जिन 7 इज अ मिडल वैल्यू. क्लियर. नाउ जिनकी वैल्यूज लेस देन 7 होगी, मतलब वैल्यूज बिलो 7, ऑलवेज कंसिडर्ड एज एसिडिक इन नेचर. जितनी ज़्यादा कम होगी उतना स्ट्रॉन्ग एसिड होगा. अगर 0, 1, 2 है तो स्ट्रॉन्ग एसिड है, अगर 6 है, 5 है, तो वो वीक एसिड है. ठीक है, एंड अबव 7 इंडिकेट्स बेसिक सोल्यूशंस, एंड इक्वल टू 7 इंडिकेट्स न्यूट्रल सोल्यूशन. याद रखना, ये तीनों याद रखना, इंपॉर्टेंट है ये. प्लीज़ आपके 10th लेवल के लिए इतना ही बहुत है, ये याद रखना प्लीज़. सो लेसर वैल्यू ऑफ पी एच मोर इज एसिडिक, वैल्यूज अबव 7 इंडिकेट द सोल्यूशन इज बेसिक इन नेचर, ग्रेटर वैल्यू ऑफ पी एच जितना ज़्यादा होगा उतना सोल्यूशन ज़्यादा बेसिक होगा. क्लियर. ओके, तो उसने टेबल जो बनाया कुछ इस तरह था, वो उसने शो किया कि स्केल है हमारे पास, सपोज 0 से लेके यहाँ है 14 और मिडल में है 7, तो इधर को सारे क्या हैं एसिडिक, इधर को सारे क्या हैं बेसिक, और 7 पे क्या है न्यूट्रल. ओके, क्लियर. तो जितना कम होता जाएगा वैल्यू पीएच का, उतना ही वो सॉल्यूशन क्या हो जाएगा एसिडिक, जितना पीएच का वैल्यू ज़्यादा होता जाएगा उतने वो क्या होगा स्ट्रॉन्ग बेसिक. क्लियर. ओके, एंड इंडिकेटर्स जो हमने किया था पहले, इंडिकेटर्स लाइक लिटमस, हम वो हमें बताता है कि वेदर सब्सटेंस इज एसिड और अ बेस, नो डाउट, बट हाउ मच द व्हाट इज द स्ट्रेंथ ऑफ रिलेटिव स्ट्रेंथ ऑफ एसिड और बेस, दैट इज एसिड इज स्ट्रॉन्ग एसिड और वीक एसिड. कोई सोल्यूशन एसिडिक है या बेसिक है पता लग जाएगा किससे, लिटमस पेपर से या समथिंग इंडिकेटर से. पर वो सोल्यूशन कितना ज़्यादा एसिडिक है, कितना ज़्यादा बेसिक है. या सपोज दो ही सोल्यूशन है हमारे पास, दोनों एसिड हैं,
तो दोनों ऐसे रहे तो पता लग जाएगा, पर कौन सा स्ट्रांग है कौन सा वीक है वो इंडिकेटर से पता नहीं लगेगा, वो लगेगा पता किससे, पीएच पेपर से या पीएच से, पीएच वैल्यू से। ठीक है, क्लियर। सो पीएच वैल्यू से तो पता लग जाएगा, पर पीएच वैल्यू कैसे पता लगेगी, उसके लिए पीएच वैल्यू को पता करने के लिए ही मेड अ स्पेशल टाइप ऑफ इंडिकेटर, अ स्पेशल टाइप ऑफ इंडिकेटर इज मेड नोन एज यूनिवर्सल इंडिकेटर। इट इज ऑल्सो अवेलेबल इन योर लैब्स, स्कूल लैब में अवेलेबल होता है इजिली, एंड इट इज यूज टू फाइंड पी एच ऑफ सोल्यूशन, यूज टू फाइंड पी एच ऑफ द सोल्यूशन। सो एंड थस इट इज ऑल्सो यूज टू फाइंड द स्ट्रेंथ ऑफ एसिड एंड अ बेस, एंड वी कैन ऑल्सो कंपेयर द स्ट्रेंथ ऑफ एसिड एंड बेस विद हेल्प ऑफ दिस यूनिवर्सल इंडिकेटर। कैसे पता लगेगा और बताता हूँ आपको, यूनिवर्सल इंडिकेटर किसका बना हुआ है, क्या कैसे काम करता है, कैसे पता लगता है इससे कि कौन सा एसिड स्ट्रांग है कौन सा वीक है, वैल्यू कैसे पता लगेगी कि 0 है या 14 है या 1 है या 2 है। ठीक है, तो हम वो करेंगे अभी, तो लिसन प्लीज। अ यूनिवर्सल इंडिकेटर बेटा इज अ पीएच इंडिकेटर, वी कैन से यूनिवर्सल इंडिकेटर को हम पीएच इंडिकेटर भी बोलते हैं। इट इज अवेलेबल इन द सॉल्यूशन फॉर्म आल्सो, इट इज आल्सो अवेलेबल इन द पेपर स्ट्रिप्स फॉर्म, स्ट्रिप्स होती हैं पीएच की, पीएच पेपर स्ट्रिप्स, पीएच इंडिकेटर। ठीक है, क्लियर। एंड इट कंप्राइजेज ऑफ अ सॉल्यूशन ऑफ सेवरल कंपाउंड्स दैट एग्जिबिट्स डिफरेंट कलर्स फॉर डिफरेंट पी एच वैल्यूज रेंजिंग फ्रॉम 0 to 14। ये जो इंडिकेटर है ना बेटा, बहुत सारे अलग अलग कंपाउंड से बना होता है, मोस्टली डाइज होती हैं, डाइज जो कलर रहती हैं, जैसे कपड़े हम डाई करते हैं ना, वो बहुत अलग अलग तरह के डाइज से बना होता है ये, जो अलग अलग कलर देती हैं अलग अलग पी एच वैल्यूज पे, 0 पे अलग कलर देती हैं, 1 पे अलग देती हैं, 2 पे अलग कलर आएगा, ऐसा कलर आएगा, अलग अलग कलर आएगा। ठीक है, और उस कलर पे हम डिपेंड करके बता सकते हैं कि वो कौन सी उसकी पेपर सोल्यूशन की पीएच है कौन सी नहीं। जैसे अगर सोल्यूशन की 7 पीएच होगी तो जो हम, अगर सोल्यूशन वाटर है, वाटर की, वाटर में से न्यूट्रल होता है ना, प्योर वाटर पीएच, उसमें अगर हम यूनिवर्सल इंडिकेटर डालेंगे तो उसका सोल्यूशन जो है वो ग्रीन हो जाएगा। तो अगर तो वो सोल्यूशन ग्रीन हो गया इंडिकेटर डालने के बाद, तो मतलब वो क्या है, न्यूट्रल है, उसकी पीएच कितनी है, 7 है। ठीक है, क्लियर। अगर इससे ज़्यादा होगा इधर को या इधर को होगा, अगर हमारे पास सपोज 1 2 है, 0 तो चलो 0 1 2 है, 0 और 1 है, तो होगा हमारे पास डार्क रेड, ऐसे क्वेश्चन होंगे 0 से लेके 1 तक। ठीक है, तो मैं कुछ बना रहा हूँ आपको समझाने के लिए कि ऐसे ऐसे भी है, जो आपकी बुक्स में दिया होगा वैसे नेट पे भी अवेलेबल होगा। 2 से 3 है तो वो लाइट रेड या रेड होगा। ठीक है, 3 से 4 या 4 5 है, 4 से 5 है तो वो ऑरेंज होगा। 5 से 6 है सपोज पीएच, तो वो येलो हो जाएगा। तो मतलब अगर येलो हो गया पीएच इंडिकेटर तो मतलब वो वीक एसिड है, अगर वो डार्क रेड हुआ तो कौन सा है, वो स्ट्रांग एसिड है, तो ये मॉडरेटली एसिडिक है, ऑरेंज वाला। ठीक है, तो ऐसे कलर्स आएंगे अलग अलग। तो अगर 7 से ज़्यादा है सपोज 8 9 है तो वो ब्लूइश ग्रीन आएगा या ग्रीनिश ब्लू। ठीक है, एंड अगर 10 11 है तो वो ब्लू आ जाएगा। 12 है, जब 11 12 के बीच में है तो वो डार्क ब्लू आ जाएगा। ठीक है, क्लियर। अगर 13 है तो वो वायलेट आ जाएगा या पर्पल आ जाएगा, पर्पल। अगर वो 14 है पीएच तो वो वायलेट आ जाएगा, या डार्क वायलेट या लाइट वायलेट या पर्पल या डार्क वायलेट। ठीक है, तो ऐसे कलर अलग अलग आएंगे, तो पीएच इंडिकेटर को अगर हम अलग अलग सोल्यूशन में डालेंगे तो अलग अलग कलर देगा, तो उस कलर से हम बता सकते हैं कि उसकी पीएच अप्रॉक्सीमेटली कितनी है और वो सोल्यूशन एसिडिक स्ट्रॉन्ग है या बेसिक है। सो वी कैन फाइंड द रिलेटिव स्ट्रेंथ ऑफ एसिड्स एंड बेसिस, एंड इट कैन बी कम्पेयर्ड ऑल्सो कि दैट इज अ स्ट्रॉन्ग एसिड और वीक एसिड, वो कितना है कितना नहीं। तो यूनिवर्सल इंडिकेटर ऐसे काम करता है। अंडरस्टुड, क्लियर। नाउ द
इम्पॉर्टेंस ऑफ पीएच इन आर डेली लाइफ, इस पे क्वेश्चन आते हैं पेपर में, बहुत इंपॉर्टेंट है ये. इम्पॉर्टेंस ऑफ पीएच इन आर डेली लाइफ. एक्सप्लेन ज़्यादा करूँगा, लिखूँगा कम, ध्यान रखना प्लीज़. फर्स्ट इम्पॉर्टेंस हमारी डेली लाइफ में क्या है? अपारे डाइजेस्टिव सिस्टम. इसकी बहुत इंपॉर्टेंस है. वी ऑलवेज फेस प्रॉब्लम्स ऑफ एसिडिटी, है ना? मोस्टली वी ऑलवेज, मतलब मैं नहीं करता, मतलब ऑलवेज नहीं बोल रहे हैं, सॉरी, मतलब कई बंदों को, कई इंसानों को या कई ह्यूमन बींग्स को खाना खाने के बाद जब वो पहले ज़्यादा खा लें या ऑयली फूड ज़्यादा खा लें तो उनके अंदर डाइजेस्ट नहीं होता, तो उनकी क्या होता है पीएच की एसिडिटी, सॉरी स्टमक में एसिडिटी होती है उसको, उनको क्लियर. व्हेन वी ईट फूड डाइजेशन स्टार्ट्स इन आवर माउथ, ठीक है. एंड द वेयर द सलाइवरी माइलेज एट अस, ये तो पता है हमें, बायो बायो तक नहीं लेके जाऊँगा मैं. हमें पता है कि देर इज एसिड दैट इज एक्सियल प्रेजेंट इन आवर स्टमक इन द गैस्ट्रिक जूसेस, ठीक है, एंड विच किल्स वेरी हार्मफुल माइक्रो ऑर्गेनिजम्स. एंड द एंजाइम पेप्सिन इज एक्टिव इन, तो यार बायो वाला तो आपको बताऊँ, चलो मैं बायो में चला गया ना, छोड़ो बायो में नहीं जाएंगे हम. लिमिट, हमें पता है कि हमारे पेट में एसिड होता है जो हमारे फूड को क्या करता है, डाइजेस्ट करता है. कई बार क्या होता है, हम अगर खाने के बारे में सोचते भी हैं ना तभी हमारे बॉडी में एसिड रिलीज होना शुरू हो जाता है. और एक चीज़ और, कभी हमें अगर आदत पड़ी हो ना कि हमें दोपहर को 2 बजे खाना खाना ही खाते हैं हमेशा, और शाम को 8 बजे खाते हैं, सुबह 7 बजे खाते हैं, तो अगर हम दोपहर को 2 बजे खाना नहीं खाएंगे ना तो 2 बजे हमारे एक बार एसिड रिलीज होगा. कई बार खाना ना खाने से पेट दर्द होने लगता है, क्यों? क्योंकि खाना नहीं खाते ना तब एसिड हमारी बॉडी में रिलीज हो रहा होता है, और वो एसिड जो है वो स्टमक की वॉल्स को अंदर से क्या करता है, उनके ऊपर अल्सर होते हैं, छोटे छोटे छाले हो जाते हैं, तो इसलिए वो दर्द होता है पेट. तो हम बोलते हैं कि हमें एसिडिटी हो गई है, ज़्यादा ऑयली फूड खाने से, फैटी फूड खाने से भी एसिडिटी हो जाती है. तो हमारी बॉडी में एसिड बन गया, एसिड ज़्यादा हो गया, तो उसको हम न्यूट्रलाइज करने के लिए हम क्या लेते हैं, एसिड टैबलेट्स लेते हैं, जैसे इनो लेते हैं, जेलोसिल लेते हैं, जिनमें थोड़ा बहुत बेस हो, जो जिनकी नेचर बेसिक हो, ठीक है, जिनको लेने से हमारी बॉडी में जो एसिड पैदा हुआ है वो न्यूट्रलाइज हो जाए, ठीक है. तो पीएच की डेली लाइफ में एक इंपॉर्टेंस है, उनको बोलते हैं, उन मेडिसिन को बोलते हैं हम एंटा एसिड्स. क्या बोलते हैं उनको? एंटा एसिड्स. ये वर्ड बना है एंटी एसिड से, तो एंटा एसिड्स आर द मेडिसिन, ठीक है. एग्जाम्पल इसकी है सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट, कॉमन एग्जाम्पल है, दैट इज बेकिंग सोडा. एंड द मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड, मिल्क ऑफ मैग्नीशिया इज ऑल्सो एन एग्जाम्पल ऑफ दिस. ओके, नेक्स्ट वन इज सेकेंड एग्जाम्पल एप्लीकेशन इज टूथ डिकेज. हम बोलते हैं कि हमें दिन में 2 बार ब्रश करना चाहिए, राइट? क्यों? सपोज हमने रात को खाना खाया, वी एट द फूड इन द नाइट एंड हम ऐसे सो गए बिना ब्रश किए, तो वो क्या होगा, हमारे माउथ में जो सलाइवा है उसमें बहुत सारे एंजाइम्स हैं, वो खाना जो हमारे टीथ में फंसा हुआ है उनको वो डाइजेस्ट, खाना खाने के ऊपर एक्ट करेंगे, वो जब एक्ट करेंगे, अगर वो शुगर है या स्वीट फूड खा लिया हमने, मोस्टली स्वीट फूड से ज़्यादा होता है, स्वीट फूड खा लिया तो स्वीट फूड में शुगर होती है, शुगर में होता है सुक्रोज. सुक्रोज को जो हमारी बॉडी में माउथ में सलाइवा है, सलाइवा में एंजाइम होते हैं, वो सुक्रोज को पहले कन्वर्ट करते हैं माल्टोज में, दैट इज स्वीट शुगर, ठीक है. और माल्टोज कन्वर्ट होता है बाद में लैक्टोज में, दैट इज लैक्टिक एसिड में कन्वर्ट होता है. और जो एसिड है हमारे माउथ में, हम सुबह उठते हैं ना, हमारे माउथ में बहुत सारी फाउल स्मेल आती है, बहुत गंदी स्मेल आती है हमारे माउथ में से अगर हम रात को ब्रश करके ना सोएं, ठीक है. क्यों? हम रात 8 घंटे में 10 घंटे में जितने भी हम नींद लेते हैं, और रात में जब हम खाना खा के सोते हैं तो हमारे माउथ में क्या बनता है, हमेशा एसिड बनना शुरू हो जाता है. तो एसिड बनेगा तो हमारी जो टूथ की इनेमल है ना, जो हमारे टीथ के अराउंड एक ट्रांसपेरेंट सी लेयर है, बहुत हार्ड कवरिंग है, उसको बोलते हैं टूथ इनेमल, ठीक है. तो हमारे माउथ का पीएच लेवल कम हो जाएगा क्योंकि माउथ में एसिड बना हुआ है, और वो इनेमल के ऊपर एक्ट करेगा, एसिड जो है वो इनेमल को खराब ब्रेक कर देगा, और जिससे हमें हो जाती है कैविटी हो जाती है, ठीक है. और कैविटी होने से जो क्या है, वो हमारे दांत वो ब्लैकिश कलर के होने लगते हैं, तो हम बोलते हैं पंजाबी में कि कीड़ा लग गया, ऐसा कुछ नहीं होता, वो कैविटी होती है जिससे हमारी टूथ की इनेमल ख़त्म होने लगती है. एंड वन थिंग मोर, द बैलेंस्ड पीएच प्रोटेक्ट्स द डेंटल हेल्थ. अगर हमारे माउथ की पीएच बैलेंस होगी ना तो हमारे डेंटल की, अपने टीथ की हेल्थ भी अच्छी रहेगी लॉन्ग टर्म के लिए. एंड दिस मे बी डन बाय फोकसिंग ऑन द अल्कलाइन डाइट, और मतलब ज़्यादा से ज़्यादा डाइट वो लो जिसमें ज़्यादा बेसिक्स हो, ज़्यादा एसिडिक ना हो ज़्यादा. एंड क्लीनिंग द माउथ थॉरली बाय रिंसिंग विद प्लेंटी ऑफ वाटर,
after eating food also reduces the risk of cavities, gum disease and tooth decay. And one thing more, toothpaste contain base, and they are always basic in nature, beta, and also neutralize the acid in our mouth and are helpful in preventing tooth decay. Foods such as candies, sweets, ice creams, chocolates should be consumed less to prevent tooth decay. Okay, or this is the another importance of pH in our daily life. And third one is, beta, self defense by animals or insects. By animals and plants, or we can say insects and plants. जैसे we have two types of we can three ant, एक है ant, हमारे पास ant नहीं बोलना, ant तो aunty होती है, ant, okay, and a wasp, we have a wasp also, we have a honey bee, ठीक है बेटा. ant and honeybee, the stings of ant and honeybee always contain an acid that is known as formic acid. ठीक है. And a wasp, a sting of wasp always contain a base. ठीक है. And they always bite us in their self defense only. ठीक है. Okay. And when an insect is disturbed, okay, or seeks to defend itself, it uses its natural defense mechanism by stinging or biting the enemy. Okay, and a basic or an acidic substance always transmitted to human beings during the sting. The easy way to get relief is to neutralize the toxins injected by these stings. Some insects like a honeybee, ant, always inject formic acid. Formic acid is also known as methanoic acid, याद रखना. And its pH level reduce हो जाता है बेटा इससे हमारे blood का जब ये sting करते हैं हमें, and which results in redness and swelling of the injected area. जिस पे inject करेंगे वहाँ पे redness होती है और swell हो जाता है वो area. And in such case, toxin can be neutralized by rubbing the infected part with a base, that is baking soda से rub कर दो या soap solution से. Soap भी, soaps are also basic in nature, right? But sting of a wasp injects alkaline. Alkaline means basic, venom. And so its effect can be reduced by neutralizing it with vinegar हो गया या ascorbic acid हो गया, lemon juice हो गया, ठीक है. वो सारे acids हैं तो उसके हम effect को neutralize कर सकते हैं, ठीक है. Okay, तो वो irritation नहीं होगी ज़्यादा. And wasp and bee stings are always common, very common during summers as we know, and they are both very painful and itchy. Okay. And some plants are also there, beta, that develop a defense mechanism through chemical warfare. For example, when a person touches the stingy hairs of nettle plant, there is a plant known as nettle plant, NETTLE, nettle plant. When a person touch the stings of a nettle plant, they inject formic acid. Beta, nettle plant always contain formic acid in their stings. अगर accidentally हम उसके leaves को touch कर लें, तो वो leaves उसके ऊपर ना stingy hairs होते हैं, तो उसको हम टच करेंगे तो वी द एसिड गेट इंजेक्टेड इन आर बॉडी ऑन आवर स्किन. एंड बाय रबिंग द सॉल्यूशन ऑफ बेकिंग सोडा ऑन द इफेक्टिव एरिया, और वी कैन से द सॉल्यूशन ऑफ सोप ऑन द इफेक्टिव एरिया, वी गेट्स रिलीफ. क्लियर? ओके. सो दीज आर सम ऑफ द इम्पॉर्टेंस ऑफ पीएच इन डेली लाइफ. एंड सम देयर आर टू मोर वी कैन से इम्पॉर्टेंसेस ऑफ पीएच इन डेली लाइफ. The next one is होता ना मिल्क. एक क्वेश्चन भी आएगा, मिल्कमैन मिल्क में समर के सीजन में हमेशा बेकिंग पाउडर क्यों डालता है? क्योंकि मिल्क इन द वेन टेम्परेचर राइजेज, जब टेम्परेचर हाई होगा ना बेटा, गर्मी होगी, तो वो जो ड्रम में जो मिल्क है उसका टेम्परेचर हाई होगा, तो वहाँ मिल्क में से लैक्टोज जो एंजाइम एक्टिव हो जाएगा और वो लैक्टिक एसिड बना देगा, उसको मिल्क को स्टोर कर देगा. ठीक है, तो उसको बचाने के लिए वो जो मिल्क मैन है वो हमेशा गर्मियों के सीजन में ज़्यादातर मिल्क में थोड़ा सा बेकिंग पाउडर डाल देता है या बेकिंग सोडा डाल देता है, ताकि वो बेसिक उसका लेवल बना रहे और मिल्क जो है वो एसिडिक ना हो और उसमें जो लैक्टोज है एंजाइम वो एक्टिव ना हो और मिल्क की पीएच जो है वो मेंटेन रहे. ठीक है, क्लियर. एंड एसिड रेन इज ऑल्सो an importance of pH in daily life. Rain, pH of rain is around, याद रखना, rain की pH around बेटा 5.6 होती है. Normal rain की pH होती है 5.6.
एंड विच इज ड्यू टू द प्रेजेंस ऑफ कार्बोनिक एसिड, क्योंकि हमारे एटमोसफेयर में CO2 तो है ही, तो CO2 व्हेन रिएक्ट्स विद वाटर फॉर्म्स कार्बोनिक एसिड, ठीक है, एंड वीकली एसिडिक होती है. बट वेन द pH ऑफ रेन इज लेस देन 5.6 ना, इट रेफर्ड एज एसिडिक रेन. मतलब एसिड रेन है उसकी pH इज लेस देन 5.6 होगी, ठीक है. एंड द एसिड रेन डिक्रीजेज द pH ऑफ वाटर इन लेक्स एंड रिवर्स ऑल्सो, एंड दिस एडवर्सली इफेक्ट्स द लाइफ ऑफ एक्वाटिक एनिमल्स एज वी नो, ओके, एंड प्लांट्स ऑल्सो इन द वाटर. सो सम एक्वाटिक प्लांट्स एंड एनिमल्स डाई ड्यू टू द एसिड रेन एंड लोज देयर प्लांट्स. सम प्लांट्स ऑल्सो लूज देयर लीव्स टू एसिड रेन, की ये डिसएडवांटेज है. नेक्स्ट वन इज वी हैव pH ऑफ सॉइल, द थर्ड इंपॉर्टेंस. pH ऑफ सॉइल ड्यू टू द बेटर प्रेजेंस ऑफ एसिड रेन, वी कैन से दैट अ सॉइल की अगर, सॉरी एक चीज याद रखना, इफ अ सॉइल हैज ऑप्टिमम pH रेंज, ऑप्टिमम मतलब एक पर्टिकुलर pH रेंज होगी, मतलब ना तो एसिडिक ना है बेसिक, तभी उसमें क्रॉप्स जो हैं उनकी यील्ड और ग्रोथ बेटर होगी, ठीक है. एंड जनरली रॉन्ग हार्वेस्टिंग एंड एक्सेसिव यूज ऑफ फर्टिलाइजर्स और एसिड रेन की वजह से भी, और फर्टिलाइजर ज़्यादा यूज करने से भी द pH ऑफ द सॉइल आइदर इंक्रीजेज और डिक्रीजेज समटाइम्स. सो दिस इफेक्ट्स द ग्रोथ ऑफ प्लांट्स एंड रिजल्ट्स इन लोअर यील्ड, राइट. सो इफ द pH वैल्यू ऑफ सॉइल इज लेस देन द ऑप्टिमम, अगर pH वैल्यू सॉइल की ऑप्टिमम से कम होगी तो हमेशा क्या होगा, द सॉइल इज फाउंड इज मोर एसिडिक, तो मोर एसिडिक हो जाएगी, तो हमें क्या होगा, तो वी हैव टू ट्रीट द एसिडिक सॉइल विद, वी ऑलवेज ट्रीट द एसिड सॉइल विद कैल्शियम ऑक्साइड और कैल्शियम हाइड्रोक्साइड. कैल्शियम ऑक्साइड और बेटा कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, एज वी नो दैट कैल्शियम ऑक्साइड इज क्यूकलाइन एंड कैल्शियम हाइड्रोक्साइड इज स्लेट लाइम, और वी कैन से लाइम वाटर, ठीक है. एंड दैट प्रोसेस इज ऑल्सो नोन एज लाइमिंग ऑफ सॉइल, एंड इफ द pH इज लोअर देन वी विल एड दिस टू सब्सटेंसेस, एंड इफ द pH इज हाई देन वी विल एड कंपोस्ट और वी कैन से जिप्सम, ठीक है ना, टू मेक द ऑप्टिमम लेवल ऑफ pH. सो फार्मर्स गेट फैसिलिटी फॉर द फ्रॉम द गवर्नमेंट टू गेट देयर सॉइल चेक्ड फ्रॉम टाइम टू टाइम ऑल्सो, ठीक है. सो this is all about the importance of pH in our daily life. So we can see say that the pH has a very much importance in our daily life. तो इसके ऊपर बड़ा क्वेश्चन बनते हैं इसके ऊपर हमेशा, कि टूथ डिके कैसे होता है, ठीक है, और उसको प्रिवेंट करने के लिए हम क्या टूथपेस्ट क्यों यूज़ करते हैं, ऐसा कुछ, ठीक है. तो which acid is present in the stings of ant और wasp को जो बताना होता है वो ऐसा होता है, क्वेश्चन आएगा ऐसे, 1 mark क्वेश्चन आ सकता है और 2 marks का क्वेश्चन भी इसमें से सेट हो सकता है, ठीक है, क्लियर. सो दैट्स ऑल अबाउट द टूडेज लेक्चर. इन द नेक्स्ट लेक्चर वी विल स्टडी अबाउट सम मोर अबाउट सॉल्ट्स, दैट इज अ वेरी मच इंपॉर्टेंट पार्ट ऑफ दिस चैप्टर ऑल्सो. सो नेक्स्ट लेक्चर में करेंगे, आज के लिए इतना ही. सो दैट्स ऑल फॉर द डे, थैंक यू, बाय बाय, टेक केयर.